अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू हाजी अब्दुल वहाब साहब रहमतुल्लाह अलैहा का बहुत ही आला कारगुजारी और आला बयान तमाम दोस्तों से इंतजाम है कि हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कीजिए जजाक अल्लाह माशाल्लाह वुजू नमाज की कुंजी है अगर वुजू जानदार तो नमाज जानदार और हाजी साहब नमाज का तो एक वाकया करना है कैसे एक दफा देहात में तश्कील थी बिजली होती नहीं थी रात का अंधेरा था तो रात को ढाई बजे इस संजय के सताने से उठे तो देखा एक बूढ़ा मेवाती हाथ में पानी का लोटा उस जमाने में कोई टोटियां तो होती नहीं थी वजू खाने कुएं से पानी लोटे में भर के वजू करते थे तो पानी का लोटा हाथ में और कोई चीज तराश कर हाई साध का जी क्या ढूंढ रहे हो को और आज कोई ऊंची जगह देख रहा हूँ ताकि बैठ के वजू कर सकू हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर करें और बेल आइकन पर क्लिक करें और मजीद बयान के लिए हमारे चैनल का विजिट करें एक बूढ़े देहाती को राज की अंधेरी में एक मस्तह अदा करने का ऐसा एहतमाम है तो उसका वजू कैसा होगा जिसका तो, नमाज कैसी हो। तो मेरे भाइयों और दोस्तों जिस तरह आप लोगों ने ये कारगुज़ारी सुनी तो इससे आपको अंदाज़ा हुआ होगा कि हमें अपने दीन का काम किस तरह करना चाहिए और किन असूलों पे हमें अपनी ज़िंदगी बसर करना चाहिए हमें अपनी ज़िंदगी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कामात के तौर तरीक़ों पर बसर करनी चाहिए इसी में हमारी कामयाबी है उने नमाज को कभी नहीं छोड़ना चाहिए पांच वक़्त का नमाज़ पाबंदी से करना चाहिए जजाक